पिता, आज मैं आपसे प्रार्थना करती हूँ कि जिस तरह आपने हमें हौसला और शांति दिए हैं, उसी तरह आप उन लोगों को भी हौसला और हिम्मत दीजिए जो इस वक्त दुखी है और बहुतों तो अपने जीवन की आशा ही छोड़ चुके हैं। आप उनसे मिलिए और ये एहसास दिलाइए कि आप उनके साथ हैं। आप उनको बताइए कि जीवन जीना कितना आसान है। आप उनको बताइए कि आप उनकी सारी ज़रूरतों को पूरा कर सकते हैं। यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन।